ताज्या घडामोडींसाठी स्वानंद न्यूजला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा असभ्य भाषेत गप्पा मारणाऱ्या टोळक्याला हटकणे लेडीज टेलरला चांगलेच महागात पडले आहे त्या टोळक्याने दुकानाची तोडफोड करून टेलर आणि टेलरच्या मुलावर चाकू हल्ला केला आहे उल्हासगर कॅम्प नंबर तीन येथील अशोक नगरमध्ये मेहक लेडीज टेलर हे जावेद शेख यांचे दुकान आहे त्या ठिकाणी दुपारी तीनच्या दरम्यान चार ते पाच मुलांची टोळकी दुकानासमोर अभद्र भाषेत गप्पा मारत होती लेडीज टेलर दुकान असल्याने येणाऱ्या महिला ग्राहकांना त्रास होऊ नये म्हणून जावेद यांनी त्यांना पुढे जाऊन गप्पा गोष्टी करण्यास सांगितले याला उत्तर देत त्यातील एका मुलाने म्हटले की तुम्ही तुमचे दुकानाचे शटर बंद करा किंवा खिडकी लावून घ्या थोड्याच वेळात याच टोळक्याने रॉड व चाकूच्या सहाय्याने जावेद यांच्यावर व त्यांच्या कुटुंबियांवर हल्ला केला या हल्ल्यात जावेद यांच्या डोक्याला व पोटाला जबर मार लागला आहे ते त्यात त्यांचा सोळा वर्षाचा मुलगा याच्याही हातावर वार झाले आहेत तसेच त्यांच्या मुलीला व त्यांच्या बायकोलाही मारहाण करण्यात आली आहे दुकानात शिरून संपूर्ण दुकान फोडून खूप नुकसान झाले आहे आरोपी चांदनी अनिकेत लंगड्या व त्यांच्या साथीदार यांच्या विरोधात मध्यवर्ती पोलीस ठाण्यात गुन्हा नोंद करण्यात आला आहे मैं मेरा नाम जावेद शेख है मैं तीन नंबर ओटी नगर में रहता हूँ मेरा टेलर का शॉप है और हम लोग उपास से हम लोग रोज़ा पकड़े हम लोग और बाजू में चार पांच लड़के का झुंड बना के लोग मस्ती कर रहा था गाली गलोच आपस में गंदा गंदा बोल रहा था यही बारे में मैं बोला कि भाई हम लोग पूरा लेडीज़ दुकान है थोड़ा सा आगे जाके तुम लोग मजाक मस्ती करो गाली गलौज करो तो इसी में बोलता है कि तुम अपना शटर नीचे कर लो खिड़की बंद कर लो तुमको अगर बुरा लगता है तो बारे में बहसबाजी किया हमसे फिर कुछ देर के बाद कुछ देर के बाद वो लोग गया और सीधा स्टील का रॉड चाकू और पंच आके और ताबड़ तोड़ दुकान में घुस के कांच उँच तोड़ दिया पूरा कपड़े उपड़े भी खर के पूरा सामान लड़की को मारा मेरे लड़के को चाकू मारा हमको चाकू मारा लड़के को इधर चाकू मारा हमको इधर चाकू मारा इधर पंच से मारा इधर पंच लगाए पंच था वो पहना हुआ था उससे मारा और लड़की को मारा वो स्टील करोड हम लोग छीन के पुलिस चौकी में जमा किया हूँ अभी और लड़के को चाकू मारा है हम तो दो ही जन को जानता हूँ अभिषेक नाम है और वही पांच चार पांच लड़के लोगों को बुला के लाया था, था? और वो उसकी बहन का नाम चांदनी है और, और एक एक नाम लड़के का नाम लंगड़ा है लोग ऐसे वो लोग तो चार पांच जन थे पर पहचानता हूँ दो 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 लड़के को अभिषेक और लंगड़ा और उसकी बहन चांदनी चांदनी के हाथ में चाकू था वो लड़की चाकू सीधा मतलब वार किया उसने लड़की ने वार किया। लड़की ने नहीं लड़के ने वार किया लेकिन वो चाकू ले आई थी उसके हाथ में भी चाकू हाँ तो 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 और मेरी वाइफ वाइफ छुड़ाने उसको वार करने लड़की दौड़ी वो चांदनी चाकू लेके लड़की को भी खून खून हो गया है पूरा लड़की को भी अब पूरा ये सब पूरा लत पत खून अभी आया हूँ पुलिस चौकी मैं तो यही विनती करूँगा पूरे पुलिस प्रशासन को जो अच्छे से अच्छे यही है कि मतलब दोषी लोग को कड़ा सजा दे और हर रोज का है हर रोज आके वो लोग नशे के हमेशा खड़े होके गाली गलौज आपस में करते दुकान के सामने में मना करो तो झगड़ा करता है निखिल चौहान स्वा मीडिया उल्हासनगर ताजा घड़ा स्वानंद न्यूज ला सब्सक्राइब करा बेल आयकॉन वर क्लिक करा